करने के लिए हमारे साथ ताउन किया मोहम्मद शोएब साहब ने, जो कि ऑथराइज्ड डीलर हैं यामाहा के। और अगर आप मुल्तान में रहते हुए कोई भी यामाहा की बाइक लेना चाहते हैं तो आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में मज़ीद डिटेल और एड्रेस और नंबर्स आपको शेयर कर दूंगा, जाके चेकआउट कर लीजिएगा। गाइस आज हम रिव्यू करने वाले हैं यहाँ पे यामाहा का Yb125z, जो इसका सबसे बेसिक वेरिएंट है। इसके बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा, लेटेस्ट प्राइस के बारे में बताएंगे और साथ साथ डिस्कस करेंगे कि आज के टाइम में ये बाइक कैसी है और फैमिली के लिए ये बाइक कैसी है। तो कंप्लीट आपको इन्फॉर्मेशन इसी वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले शुरू कर लेते हैं यहाँ पे इसके इंजन साइड से। तो इंजन है, इसके अंदर हमें ओवरहेड कैम की टेक्नोलॉजी मिल जाती है, जिसमें बैलेंसर शिफ्ट को भी इंस्टॉल किया गया है। ये एक 125cc इंजन है जिसकी डिस्प्लेसमेंट 1 to 4 क्यूबिक की है। तो गाइस यहाँ पर बैलेंसर शिफ्ट होने की वजह से वाइब्रेशन काफ़ी हद तक कंट्रोल रहती है इस बाइक में और काफ़ी आपको स्मूथ एक्सपीरियंस मिलता है। बात करें यहाँ पे मीटर साइड से, तो आपको एक साइड पे स्पीडोमीटर मिलता है, सेंटर में आपको फ्यूल गेज की ऑप्शन दी गई है और एक साइड पे आपको आरपीएम मीटर मिल जाता है। इस बाइक के अंदर साइड पे आपको ट्रिप मीटर की ऑप्शन भी अवेलेबल है। हैंडल बार की जानिब बात करें तो हैंडल बार में आपको लेफ्ट साइड के ऊपर जो है वो हाई बीम लो बीम की ऑप्शन है, उसके नीचे आपको इंडिकेटर दिए हुए हैं लेफ्ट राइट और उसके नीचे आपको हॉर्न की ऑप्शन अवेलेबल है। राइट साइड पे मूव करें तो राइट साइड पे आपको जो है वो प्यारा दुलारा सा अपना सेल्फ स्टार्ट का बटन भी दिया गया है। बात करें यहाँ पे फिनिशिंग की, तो इस बाइक की फिनिशिंग काफ़ी आउट क्लास है। मुझे पर्सनली यामाहा की जो बाइक की फिनिशिंग है वो बहुत ही पसंद आती है। इनकी जो बाइक्स हैं वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की बनाई जाती हैं। करें इस बाइक के ग्राफिक्स को लेकर, तो ग्राफिक्स वाइज भी ये बाइक बहुत खूबसूरत है, काफ़ी अच्छी इसके ग्राफिक्स बनाए गए हैं, देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव से ग्राफिक्स इसके लगते हैं। और उसके साथ साथ बता दें कलरिंग के हवाले से 3 कलर्स इसमें आते हैं, ब्लैक, रेड एंड ब्लू कलर। और जो DX मॉडल है वो आई थिंक सिर्फ 2 ही कलर्स में लाया गया है, एक रेड में और ब्लैक में। उसमें ब्लू कलर अवेलेबल नहीं है, लेकिन इस बाइक में आपको ब्लू कलर भी मिल जाता है। काफ़ी खूबसूरत बाइक है, देखने में डिज़ाइन वाइज काफ़ी अच्छी बाइक है, आपको काफ़ी एक डिसेंट सा एक्सपीरियंस भी प्रोवाइड करती है और लुक भी काफ़ी अमेजिंग है। अब बात करें इस बाइक के कुछ फर्दर स्पेक्स के बारे में कि हमें इसमें मज़ीद क्या चीज़ें मिल जाती हैं, तो आपको बताना चाहूँगी यामाहा का जो Yb125z DX मॉडल है उसका छोटा भाई है। इस बाइक के अंदर आपको जो मिसिंग चीज़ें हैं वो अलॉय रिम नहीं मिलते इस बाइक के अंदर और उसके साथ साथ डिस्क ब्रेक की ऑप्शन नहीं है। बाकी ओवरऑल बाइक लुक वाइज और बाकी चीज़ें सब सेम है। बैक साइड से भी आप देख सकते हैं, बैक साइड से भी काफ़ी अच्छी लुक प्रोवाइड करती है और इसके इंडिकेटर मुझे पर्सनली पसंद है, काफ़ी हाई क्वालिटी के इंडिकेटर लगाए गए हैं जो आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस देते हैं। इसकी फ्रंट हेडलाइट की बात करें तो फ्रंट हेडलाइट में इसके हैलोजन बल्ब मिल जाता है आपको। ये जो बल्ब है काफ़ी हाई क्वालिटी का बल्ब लगाया गया है इसके अंदर, जो हैलोजन बल्ब है। अगर आप फॉग वगैरह भी है तो फॉग वगैरह में भी काफ़ी हाई परफॉर्म करेगा, आपको अच्छी क्वालिटी देगा। यानी कि फॉग वगैरह में भी आपको जो विजन है रात के टाइम में काफ़ी बेहतर मिलने वाला है। तो काफ़ी हाई क्वालिटी की यहाँ पर हेडलाइट जो है इसमें लगाई गई है, जो आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। एक और चीज़ जो इस बाइक को लेकर काफ़ी ज़्यादा अच्छी है वो है इसकी सीट्स। इसकी सीट्स का जो पोस्चर है वो काफ़ी स्मूथ है, काफ़ी अच्छी सा सीट का इसका डिज़ाइन है और ये जो सीट्स है काफ़ी स्मूथ होने के साथ साथ आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस भी देते हैं, यानी कि आपको जल्दी थकावट नहीं होगी। और फैमिली के लिए जो इसकी सीट्स हैं वो काफ़ी कंफर्टेबल मानी जाती हैं, यानी कि अगर आप फैमिली पे ज़्यादा फैमिली यूज़ है आपका तो ये बाइक एक डिसेंट बाइक होने वाली है। अकॉर्डिंग टू सीट्स पर आपको जल्दी थकावट भी नहीं होगी, आप लॉन्ग रूट पर भी इजीली सफ़र कर सकते हैं। टायर्स पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ तो जो यहाँ पर टायर लगाए गए हैं वो 2.75 बाई 18 इंच के जो है वो इसमें स्पॉक्स रिम इंस्टॉल है फ्रंट और बैक दोनों साइड के ऊपर। 90/90 का जो है वो बैक का टायर लगाया गया है। तो बाइक ओवरऑल लुक वाइज अगर बात करें कंक्लूजन पे, तो बाइक में लुक वाइज बहुत ही अच्छी है और फीचर्स वाइज भी बहुत अच्छी है, लेकिन बस 2 फीचर यहाँ पे मिसिंग है, एक डिस्क ब्रेक का और दूसरा अलॉय रिम का। अब बात करें यहाँ पर कुछ ओवरऑल चीज़ों की कि इसमें हमें मज़ीद क्या ऑप्शन मिल जाती हैं, जैसा कि हमें यहाँ पे सेल्फ स्टार्ट की ऑप्शन दी गई है, 5 गियर की ऑप्शन मिल जाती है। और मज़े की बात यह कि जो इसके गियर्स हैं वो अब फ्रंट की जानिब शिफ्ट कर दिए गए हैं, जिससे काफ़ी ज़्यादा कंज्यूमर्स को ईजी हो गया अब गियर्स लगाना। पहले इसमें ये डिफ़िकल्टी आती थी कि इसके कुछ गियर बैक साइड पर लगते थे, तो जिससे कंज्यूमर काफ़ी ज़्यादा जो है ना वो हिचकिचाहट महसूस करता था। तो यहाँ पर अब इस चीज़ को काफ़ी ईजी कर दिया गया है। अब आपके जो तमाम गियर्स हैं वो फ्रंट की जानिब लगते हैं, जो काफ़ी आपको स्मूथ एक्सपीरियंस देते हैं। इसकी अगर मैं ओवरऑल लेंथ, विड्थ और हाइट की बात करूं तो इस बाइक की जो लेंथ है वो है 1980 की लेंथ है और अगर विड्थ की बात करें तो 735 की इस बाइक की विड्थ है और अगर हाइट की बात करें तो 1045 की इसकी हाइट है। व्हील बेस जो है इसकी 1285 की है और ग्राउंड क्लियरेंस 150 की है। काफ़ी अच्छी ग्राउंड क्लियरेंस है, जैसा कि आपने GD110S में आपको पता होगा कि ग्राउंड क्लियरेंस का इशू आता है और वो बॉडी नीचे टच होती है, लेकिन इसमें ऐसा कोई इशू नहीं है। अगर आप फैमिली के साथ भी सफ़र कर रहे हैं तो बॉडी नीचे से टच नहीं होती, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहता है।
इसका जो वेट है वो 118 kg का है। 10/0/1 की कंप्रेशन रेशियो है। 54 का इसका बोर है और 54 का ही इस बाइक में आपको स्टॉक अवेलेबल है। यहाँ पे बात करें कि आप इसमें मोबाइल ऑयल कितना डलवा सकते हैं, 1.2 यानी कि 1.2 लीटर का मोबाइल ऑयल डलवा सकते हैं। 13 लीटर का इसका फ्यूल टैंक है। मुझे पर्सनली जो है ना यार, यामाहा के अंदर एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है, वो इसके फ्यूल टैंक्स। क्योंकि यामाहा की आप कोई भी बाइक ले लें, 13 लीटर के फ्यूल टैंक्स है जो काफ़ी डिसेंट बनाए गए हैं। यहाँ पर कंपनी ने इस चीज़ पे काफ़ी अच्छी वर्किंग की है कि एक 125cc कैटेगरी की बाइक के अंदर 13 लीटर का फ्यूल टैंक होना मोर देन इनफ है, और बहुत ही अच्छी यहाँ पर वर्किंग के साथ 13 लीटर का फ्यूल टैंक बनाया गया है। आल्दो अगर आप होंडा के 125 को देखें तो 9 लीटर के फ्यूल टैंक्स मिलते हैं, तो काफ़ी छोटे हो जाते हैं फ्यूल टैंक्स, जो लॉन्ग रूट पे आपको समटाइम इश्यूज़ भी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर काफ़ी डिसेंट वर्क किया गया है और फ्यूल टैंक्स भी काफ़ी अच्छे लगाए गए हैं। बात करें तो ये 5 स्पीड ट्रांसमिशन बाइक है। अब मूव करते हैं इसकी एवरेज की जानिब। तो एवरेज में भी ये बाइक काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे जो कंपनी एवरेज क्लेम करती है वो 45 to 55 करती है, लेकिन आल्दो ये यूज़र एक्सपीरियंस पे डिपेंड करता है। मैं अपनी मोस्टली वीडियोस में बताता हूँ कि जो एवरेज है वो यूज़र एक्सपीरियंस पे डिपेंड करती है, यानी कि बाइकर जो है वो जिस तरह बाइक रन करेगा उसको उसी तरह की एवरेज मिलेगी। अगर वो 40 to 50 या 60 के दरमियान बाइक चलाता है तो उसको ऑलमोस्ट 45 to 50 तक एवरेज मिल सकती है। टॉप स्पीड की बात करें 115 से 120 तक जाने की सलाहियत रखती है। वो भी फिर उससे कहूँगा कि राइडर पे डिपेंड है कि राइडर इसको कितना तक लेके जा सकता है, लेकिन यहाँ पर जो कंपनी क्लेम है वो ये है कि फुल मीटर मारने की सलाहियत रखती है। रीसेल पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, इसकी रीसेल काफ़ी इजी है क्योंकि काफ़ी अब पॉपुलर होगी ये बाइक मार्केट के अंदर, आसानी से रीसेल हो जाती है, कोई आपको ज़्यादा इशू नहीं आता और आपको अच्छा पैकेज भी मिल जाता है। पार्ट्स अवेलेबिलिटी के हवाले से बात करें, पार्ट्स इसके आसानी से मिल जाते हैं, कोई ऐसा जितना बड़ा इशू नहीं है इसके पार्ट्स में। जैसे सुजुकी के पार्ट्स में मेन इशू ये आता है कि एक चीज़ कोई ब्रेक होती है तो वो आपको कंप्लीट पार्ट चेंज करवाना होता है, काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाता है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, आपको मेनली पार्ट्स इजीली मिल जाते हैं। बात करें यहाँ पर पॉपुलैरिटी के हवाले से, अब ये बाइक काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो चुकी है और फैमिली के लिए एक बहुत अच्छा पैकेज है। चाहे आप इसका DX मॉडल लें या फिर आप जो है इसका सिंपल मॉडल लें, दोनों में फैमिली के लिए एक अच्छा पैकेज प्रोवाइड किया गया है। काफ़ी स्मूथ सीट्स हैं, एवरेज बहुत अच्छी है, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है, बैलेंसर शिफ्ट की वजह से स्मूथ रनिंग रहती है। तो मेरे ख्याल में काफ़ी बेस्ट ऑप्शन है फैमिली के लिए। अगर आप फैमिली के लिए लेना चाह रहे हैं तो मैं आपको कहूँगा कि आंखें बंद करके ये बाइक आप ले सकते हैं। फाइनली अगर मैं अपनी ओपिनियन दूँ इस बाइक के रिलेटेड तो मैं यही कहूँगा फिर से आप लोगों को कि अगर आप फैमिली के लिए बाइक लेना चाह रहे हैं तो दिस इज़ वन ऑफ द बेस्ट बाइक इन पाकिस्तान। आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा एवरेज पॉइंट ऑफ व्यू से, बाइक की रनिंग के हवाले से, बाइक की स्मूथनेस के हवाले से, और सिटी में तो एक बेहतरीन ऑप्शन है। तो फैमिली के लिए दिस इज़ द बेस्ट मॉडल। और जो हमारे यंग जनरेशन है जो खुद से बाइक रेसिंग वगैरह करते हैं और जो इस तरह की एंजॉयमेंट पसंद करते हैं, वो आल्दो इसको नहीं रिकमेंड करूँगा मैं उनको, वो यामाहा YBR ले सकते हैं, वो उनको ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस देगा क्योंकि वो स्पोर्टी लुक में है, उसकी लुक ज़रा स्पोर्टी लुक में आ जाती है, ये आपको स्पोर्टी लुक में नहीं मिलती। तो डैट्स वाई अगर यूथ लेना चाहती है तो मैं उनको YBR रिकमेंड करूँगा, और अगर फैमिली के लिए आप लोग लेना चाहते हैं तो दिस इज़ द वन ऑफ द बेस्ट बाइक। आप इसका अलॉय रिम और सेल्फ स्टार्ट वाला मॉडल जो डिस्क ब्रेक वाला मॉडल है वो भी ले सकते हैं, वो भी एक अच्छा ऑप्शन है। तो इंशाल्लाह फिर हम मिलेंगे। टेक केयर ऑफ़ यू गाइज। आप लोगों को वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो के टारगेट लाइक हम 100 रखते हैं, उम्मीद है आप पूरा कर देंगे। तो इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।